कि मुझे खांसी हो रही है। और टीवी पर भी आप देखते हैं कई तरह के ऐड आते हैं, बेनेड्रिल जैसे बहुत तरह तरह के। सो यहाँ पे बात की जाए खांसी की, तो देखो भाई दो तरह की खांसी होती है, सूखी और गीली। सूखी में क्या होता है कि भाई बलगम नहीं आता है, गीली में बलगम आ जाता है, खांसते खांसते बलगम आता है, आपको महसूस होता है मुंह में बलगम आता है। तो यहाँ पे आपको क्या ध्यान देना है कि जो सायरप होते हैं किसी भी कंपनी का कोई भी कॉम्बिनेशन में, उसमें दो चीजें आपको देखने को मिलेंगी। पहला होता है दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथार्फेन, दूसरा होता है दोस्तों एम्ब्रोक्सल, टेबुटेलिन, ग्वानिफेंसिन। ये सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं बेसिकली। इसके अलावा भी ज़्यादा हो सकते हैं, बट मैं ज़्यादा के बारे में नहीं बताऊंगा, वो ऊपर से चला जाएगा, सिर के ऊपर से। सो बेसिक से यही मॉलिक्यूल्स होती हैं दोस्तों, ग्वानिफेंसिन, टेबुटेलिन, एम्ब्रोक्सल, ब्रोमोहेक्सेन और जो होता है डेक्सोमेथार्फेन। सो यहाँ पे अगर आपको सूखी खांसी हो रही है तो आपको लेना चाहिए डेक्सोमेथार्फेन। डेक्सोमेथार्फेन क्या होता है कि हमारा जो कफ सेंटर होता है ब्रेन के अंदर, उसको जाके ये सप्रेस करता है। तो क्या होता है कि जो सूखी खांसी आ रही होती है वो रुक जाती है। खांसी भी हमें इसलिए आती है दोस्तों कि एक प्रकार से हमारे जो ईयर पाइप होता है, एक प्रकार से आप ये समझ सकते हैं, इसमें जो लंग्स के जो पाइप होते हैं उसमें कोई इन्फेक्शन, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन, कोई सूजन या कोई भी चीज़ हो, फॉरेन पार्टिकल, तो उसको बाहर निकालने के लिए हमारी एक प्रतिक्रिया है शरीर की जो कि अच्छी है। तो खांसी इस वजह से होती है। तो ये कौन करता है? हमारा ब्रेन का एक कफ सेंटर। तो ये क्या होता है, डेक्स्ट्रोमेथार्फेन ये उस कफ सेंटर को सप्रेस कर देता है। तो भाई कफ जो खांसी नहीं आती। अब गीली खांसी में आपको क्या लेना है, यहाँ पे आपको डेक्स्ट्रोमेथार्फेन नहीं लेना, अदरवाइज आप ले लोगे तो वो जो बलगम है वो अंदर ही रह जाएगा, क्योंकि खांसी रुक जाएगी। सो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको दो तरह की चीजें आती हैं दोस्तों, एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोलाइटिक्स। एक्सपेक्टोरेंट क्या होता है कि उसको बाहर निकालने का काम करता है, नाम से क्लियर है, एक्सपेक्टोरेंट मतलब कि एक्सिट करता है उसको। और म्यूकोलाइटिक एजेंट क्या होते हैं कि जो उसको म्यूकस को पतला करते हैं, मतलब कि जो बलगम होता है ना, गाढ़ा होता है, बहुत हार्ड होता है, उसको पतला कर देगा तो जल्दी निकलेगा। तो यहाँ पे एक्सपेक्टोरेंट में आता है दोस्तों ग्वानिफेंसिन, और दूसरा होता है दोस्तों जो म्यूकोलाइटिक एजेंट होते हैं, टर्वोटलिन होता है और ब्रोमोहेक्सिन होता है, एम्ब्रोक्सल होता है। तो ये भी आप देख सकते हैं। अगर आपको गीली सांस खांसी लग रही है तो आप उसमें एम्ब्रोक्सल देख लो, ब्रोमोहेक्सिन देख लो और टर्वोटलिन देख लो या ग्वानिफेंसिन। तो ये सारे मॉलिक्यूल्स आपको गीली खांसी में काम में आएंगे। सो इस तरह से आप अपने खांसी को दूर कर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज बताता चलो दोस्तों, कई कफ सिरप में कोडीन भी आता है। वो इसलिए आता है क्योंकि इंसान को नींद आ जाती है, उससे उसको एलर्जी के प्रति रिएक्ट नहीं हो पाता है इंसान, इसलिए कुछ केसेस में, कुछ दवाइयों में कोडीन देखने को मिलेगा। कोशिश करें ऐसी दवाइयों से दूर रहें। सो यहाँ पे यही है दोस्तों कफ सायरप। और अगर आपके मन में कोई क्यूरी हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ऐसे ही वीडियो आपको मिलती रहेंगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।